गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं बताना चाह रहा था कि मैं रिसेंटली हरिद्वार गया था घूमने के लिए। और जब हम वापस आ रहे थे वहाँ से तो मेरे को एक गिफ्ट गैलरी दिखी जहाँ पर बहुत सारे एनिमे के प्रोडक्ट्स थे, जैसे हेड बैंड, कुनाई नाइफ। मैंने कुछ टाइम पहले एक कुनाई नाइफ की भी अनबॉक्सिंग की वीडियो भेजी थी जिसके साथ हेड बैंड मिला था। गाइस देख लेना उसे, ठीक है। तो जब मैं गया था अंदर तो वहाँ पर बहुत सारे सामान थे, जैसे वो फिगर्स, कीचेन, बैग्स और भी बहुत कुछ था वहाँ पर मुझे उनमें से कुछ भी नहीं पसंद आया। फिर गाइस मेरी नज़र पड़ी इस पे। जी हाँ गाइस, एनमा स्वॉर्ड फ्रॉम वन पीस। गाइस ये स्वॉर्ड है वन पीस के यूनिवर्स में ज़ोरो के पास, जो कि पहले किजुकी ओडेन के पास थी। तो गाइस आज की वीडियो में मैं इसका अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। तो गाइस आप देख ही सकते हैं, ये पीछे लूफी बना हुआ है और पीछे मरीन फोर्ड बना हुआ है जिसमें मरीन फोर्ड की फ़ाइट हुई थी। जैसे डोफ्लामिंगो, जिनबे, लूफी, एस, शैंक्स, वाइट बियर्ड और बोआ हैनकॉक, मीहॉक और गाइस ब्लैक बियर्ड। तो चलिए गाइस इसकी जल्दी से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो गाइस ये यहाँ से ऐसे खुल जाती है और इसके अंदर ये ऐसे प्लास्टिक की बॉक्स में है। तो गाइस ये मैंने खोल लिया एनमा स्वॉर्ड। देख लीजिए, देखिए गाइस कितनी डिटेल्ड है, एकदम वन पीस की यूनिवर्स जैसी बना रखी है। और गाइस ये है इसका कवर। गाइस ये भी बहुत डिटेल्ड है, वन पीस की तरह बना रखा है। देखिए गाइस एक कीचेन भी है कहीं पर अटकाने के लिए। ओके गाइस, तो हम इसको एक बार टुगेदर लगा देते हैं। ये देखिए गाइस, एकदम डिट्टो एनमा स्वॉर्ड फ्रॉम वन पीस। गाइस इसका प्राइस है 600 रुपीज़। हाँ 600 रुपीज़ की ली थी ये मैंने। और गाइस ये एकदम वर्थ इट है क्योंकि देखिए गाइस ये मेटल की है, मेटल। चलो ठीक है गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मेक श्योर टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। गाइस अगर आपको नेक्स्ट पार्ट चाहिए जिसमें मैं इसका स्लाइस टेस्ट करूँगा तो उसके लिए आपको लाइक करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा और कमेंट में लिखना पड़ेगा कि प्लीज़ डू स्लाइस टेस्ट। ओके गाइस, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।